Hello everyone, welcome to the gatelectures.com. So in today's session I'm going to solve KVS computer science paper. So there is two part, part one for in which English, Hindi, computer literacy and your pedagogy, reasoning are there, and in the part two computer science questions are there, right? So in part one there is one subject is computer literacy, in which 10 questions are there. So first I'm going to solve all those questions, and then we will solve the all the computer science questions, right? So the first question of the computer literacy is, hitting which key and which key will open a dialog box for searching a word in PDF file. ठीक है, तो अगर हमें open करना है dialog box for searching a word in a PDF file, we have to press first control and then control F. So the correct answer of this question is this one, option number second. Okay, now let's come to the question number 42. Which of the following is not a type of printer? तो printer का कौन सा type नहीं है? Inkjet भी printer का type है, 3D भी printer का type है, laser jet भी printer का type है. Landscape is the one which is not a type of a printer. Now let's come to the question number 43. The speed of internet connection is measured in. इंटरनेट की स्पीड हम कैसे मेजर कर सकते हैं? देखो एमबीपीएस में कर सकते हैं, जीबीपीएस में कर सकते हैं, मतलब गीगा बिट्स पर सेकंड, कितनी बिट्स हमारी जा रही है पर सेकंड, वो मेजर करती है स्पीड ऑफ इंटरनेट, राइट? नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 44. चूज द बेस्ट ऑप्शन. एन एंटीवायरस प्रोग्राम इज डिजाइन टू डैश कंप्यूटर वायरस. तो एंटीवायरस प्रोग्राम की क्या क्या फंक्शनैलिटी है? देखो वो क्या करता है कि स्कैन करता है डिवाइस को, फिर एरर को फाइंड आउट करता है एंड देन उसको एलिमिनेट करता है. यू कैन से वायरस, राइट? सो दीज आर द फंक्शनैलिटी ऑफ द एंटीवायरस प्रोग्राम. ठीक है, नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 45. द टॉप मोस्ट रोज ऑफ कीज ऑन द स्टैंडर्ड कीबोर्ड कंटेन्स ऑल द फंक्शन कीज, है ना, जैसे F1, F2, F3, F4, लाइक दिस. एंड द लॉन्गेस्ट की ऑफ द कीबोर्ड इज वेरी इजी, स्पेस बार की, राइट? सो ऑप्शन 4 इज द राइट वन. नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 46. FAQ स्टैंड फॉर, दिस इज वेरी इजी क्वेश्चन. FAQ मीन्स फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस. क्वेश्चन नंबर 47 इज, ईमेल एड्रेस इन विच विल आर विजिबल टू ऑल रिसिप्टेंट्स. ईमेल एड्रेस इन विच विल आर विजिबल टू ओनली द रिसिप्टेंट, राइट? तो इसका मतलब ये है कि जैसे मान लो एक पर्सन है ए, ठीक है, ये एक एम्प्लॉय है एक कंपनी में, और BCD, ठीक है, ये भी एम्प्लॉयज है. तो लेट्स सपोज ये है मैनेजर, this is a team leader, let's suppose, and this person is an employee, right? So this person A wants to send one email to the manager, okay, and ek aur mail hai jise wo in teeno ko hi send karna chahta hai, theek hai. To usme kya karega wo, कि अगर वो सिर्फ ऑल रिसिपिएंट्स को विजिबल करना चाहता है तो उसके लिए या तो वो टू में इन सब रिसिपिएंट्स की मेल आईडी को लिखे, और मतलब एक का लिखा और बाकी का सीसी में उन्होंने डाला, जिस जिसको वो और दूसरों को भी सेंड करना चाहता है, एक ईमेल एड्रेस दूसरा ईमेल एड्रेस. तो ये जो मेल होगा ये सबको ही विजिबल होगा, मैनेजर को भी होगा, टीम लीडर को भी होगा, एम्प्लॉय को भी होगा, राइट? अगर वो BCC में, ठीक है, अगर वो कोई मेल लिखता है तो वो सिर्फ उसी को ही विजिबल होगा और बाकी किसी को नहीं होगा, ठीक है. तो इसका राइट आंसर होना था टू, राइट आंसर इज गोइंग टू बी 2CC एंड दिस इज ओनली रिसिपिएंट के लिए BCC, ठीक है. तो ऑप्शन नंबर 3 इज द राइट वन. Now the question number 48 is, which of the following actions will not delete a file on the Windows desktop? So option number 4 is the right one, drag and drop in the recycle bin. Okay. Question number 49 is, file with which extension stores and file with which extension stores what? So iska jo correct answer hai wo hona tha option number 4, because file with BMP
extension store the sound and file with extension of MP3 वो होती है song के लिए ठीक है BMP होती है sound के लिए and MP3 होती है song के लिए so option number 4 is the right one. Now let's come to the question number 50. Computer which offer information or called and those which seek information are called. मतलब जो offer कर रहा है information, जो भेज रहा है information को, ठीक है, जो आपकी request को grant कर रहा है, उसे क्या कहेंगे हम server. और जो request भेज रहा है, वो कौन है client, ठीक है? तो server and client is the right answer, ठीक है? तो part one में जो computer literacy के जो questions थे, 10 questions वो complete कर दिए. Now let's come to the question. पार्ट टू जो कि सब्जेक्ट ओरिएंटेड था जिसमें सारे कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस थे तो वो हम अब डिस्कस करते हैं राइट. सो नाउ लेट्स सॉल्व क्वेश्चन नंबर 71. सो क्वेश्चन नंबर 71 सेज दैट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट. सो फर्स्ट द करेक्ट आंसर इज क्लस्टर्ड सिस्टम्स आर परफॉर्म्ड हाई आर यूज्ड फॉर हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग. ठीक है, ये सारे रॉन्ग है. उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 72. हाउ मेनी कैरेक्टर्स पर सेकेंड 7 बिट्स प्लस 1 पैरिटी कैन बी ट्रांसमिटेड ओवर अ 2400 बीपीएस लाइन इफ द ट्रांसफर इज एसिंक्रोनस एंड दिस इज 1 बिट फॉर स्टार्ट एंड 1 बिट फॉर द स्टॉप इट. अच्छा, एक चीज इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है इस क्वेश्चन के अंदर. दिस इज वेरी यू नो गुड क्वेश्चन एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्योंकि काफी एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है. बट देयर इज अ स्लाइट डिफरेंस. डिफरेंस कहाँ आता है? यहाँ पर आंसर ही आपका चेंज हो जाएगा अगर यहाँ पर सिंक्रोनस है या एसिंक्रोनस है. ठीक है, तो आंसर में क्या डिफरेंस आएगा और हमें सॉल्व कैसे करना है इसे. देखो, अगर सिंक्रोनस यहाँ पर होता है इफ द ट्रांसफर इज सिंक्रोनस, इन दैट केस वी आर नॉट एडिंग द स्टार्ट एंड स्टॉप बिट. ठीक है, एडिंग स्टार्ट और स्टॉप बिट को ऐड करने की जरूरत ही नहीं है. तो उस केस में हम क्या करेंगे कि कितने 7 बिट्स हैं प्लस 1 पैरिटी बिट, तो टोटल नंबर ऑफ बिट्स कितनी हुई 8. ठीक है, और कितनी ट्रांसफर हो रही है 2400 बीपीएस ट्रांसफर हो रही है. तो इसका मतलब इतनी इसमें जा रही है और हमारे पास टोटल कितनी है 8. ठीक है, तो दिस इज गोइंग टू बी 300 बिट्स पर सेकंड से दिस इज अ टोटल नंबर ऑफ यू कैन से कैरेक्टर्स राइट जो कि ट्रांसमिट हो रहे हैं पर सेकंड. अगर सिंक्रोनस होता तो आंसर होता 300, बट दे आर सेइंग दैट इट इज अ एसिंक्रोनस ट्रांसमिशन. सो वी हैव टू ऐड द स्टार्ट बिट एंड वी हैव टू ऐड द स्टॉप बिट. तो उस को ऐड करके हमारा जो होगा, ये तो 8 तो हुआ प्लस 2, ये 1 स्टार्ट प्लस 1 स्टॉप, देन इज गोइंग टू बी 10 राइट. सो द आंसर इज 240. सो करेक्ट आंसर इज ऑप्शन नंबर 1. ठीक है, नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 73. विच ऑफ द फॉलोइंग आर लैंग्वेज प्रोसेसर्स. ठीक है, लैंग्वेज ऑफ द प्रोसेसर इज, सो द फर्स्ट वन इज असेंबलर. देखो, असेंबलर भी चाहिए, कंपाइलर चाहिए कि एक टाइम पे वो सबको पूरे सोर्स कोड को कंपाइल कर देता है और इंटरप्रेटर का मतलब लाइन बाय लाइन करता है राइट. सो ऑप्शन नंबर 4 इज द राइट वन. नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 74. फॉलोइंग नंबर्स आर इंसर्टेड इन ऑर्डर इनटू द बाइनरी सर्च ट्री. ठीक है, द नंबर ऑफ आइटम्स इन लेफ्ट एंड राइट सब ट्री ऑफ द रूट आर. ठीक है, तो सबसे पहले 40 आया, नाउ 60. अब ये क्या है, यू हैव टू टेक केयर कि ये बाइनरी सर्च ट्री है. इसका मतलब अगर ये रूट है और अगर मुझे कोई लेफ्ट सब ट्री में कोई भी ये जो नंबर है ऐड करना है तो इट शुड बी लेस देन द रूट. ठीक है, वो इससे क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए. और अगर मैं यहां पर राइट सब ट्री में कुछ ऐड कर रही हूं तो इट शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू द रूट. ठीक है, सो इसे इस कंडीशन को हमें दिमाग में रखते हैं और फिर हम इस ट्री को बना सकते हैं. ठीक है, तो पहला है 40. ठीक है, मैंने प्लेस किया. अब नाउ 60 में कहां प्लेस करूंगी, इट इज ग्रेटर देन 40, तो इट शुड बी हियर. नाउ द नेक्स्ट वन इज 50. अब 50 क्या है कि इससे बड़ा है, इससे बड़ा है तो यहां नहीं आ सकता. ठीक है, तो हम यहां पर राइट में आए तो राइट में फिर ये जो 60 है तो इसके ये लेफ्ट में जाएगा, राइट में जाएगा, लेफ्ट में जाएगा क्योंकि ये छोटा है इससे. उसके बाद 33. अब 33 क्या है कि 40 से छोटा है तो दैट्स व्हाई इट्स कम इन द लेफ्ट सब ट्री. नाउ द नेक्स्ट वन इज 55. अब 55 क्या है कि 40 से बड़ा है, 60 से छोटा है, बट 50 से बड़ा है तो शुड बी हियर.
उसके बाद 11, 11 का क्या है कि 33 से भी छोटा है, तो ये हमारा बन गया बाइनरी सर्च ट्री. सो दे आर आस्किंग कि नंबर ऑफ आइटम्स आर इन द लेफ्ट एंड द राइट सब ट्री. तो देखो लेफ्ट सब ट्री में 1 और 2, सिर्फ दो ही एलिमेंट है, इसको काउंट नहीं करना, ये तो रूट है. और राइट सब ट्री में कितने हैं? 3, 1, 2, 3. सो द करेक्ट आंसर इज सेकेंड, ठीक है, 2 and 3. नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन नंबर 75. PEG involves both spatial compression and temporal compression. The spatial compression is similar to JPEG and temporal compression removes what frames? So, जो भी redundant frames होते हैं, temporal compression उसे remove करता है. तो option number 4th is the right one. ठीक है. Now let's come to the question number 76. Which variable are not initialized? Each time visual basic involve a procedure and retains or preserve value even when a procedure end. तो वो तो हम C में भी use करते हैं कि static variable होता है कि जिसको हम सिर्फ एक बार initialize करते हैं और वो हमें बार बार उसको initialize करने की जरूरत नहीं होती क्योंकि वो एक static variable, उसकी value same ही रहेगी. तो option number 1 is the right one. Now let's come to the question number 77. When a circular queue is implemented in an array, then which of the following condition holds when there is only one element in the queue? Okay,